बहुत से लोगों की शिकायत होती है कि उनके गले में खिचखिच सी हमेशा बनी रहती है। एक बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय आपकी इस समस्या को जड़ से दूर कर सकता है और ये नुस्खा आपको पहली बार के प्रयोग से ही लाभ दिखाना प्रारंभ कर देगा। करना क्या है? काली मिर्च, धागे वाली मिश्री, शहद और अदरक का रस, इन चारों को बराबर मात्रा में लेकर इनका एक घोल बनाकर आप उसे दिन में 2-3 बार चाटिए। आप पाएंगे कि काफ़ी अच्छा लाभ आपको पहली बार के प्रयोग से ही प्राप्त होता हुआ दिखाई दे।